ਦੇਖੋ ਨਾ 1971 ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਬ ਮਾਰਿਆ ਸੀ ਇੰਡੀਆ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਚੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਸਬੂਤ ਪਏ ਆ ਇੱਥੇ, ਅਜੇ ਵੀ ਅਜੇ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਪਏ ਆ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਾਰਕਿੰਗ ਅਸਲ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਾ ਫੁੱਲ ਹੋ ਗਈ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਹੀ ਖਿਲਵਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਪਾਰਕਿੰਗ 'ਚ ਫੁੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਫਿਰ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਰੱਖੀ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ, ਉੱਥੇ ਗੱਡੀਆਂ ਖਿਲਵਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਪਾਰਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਹੁਣ ਉੱਥੋਂ ਹਾਂ ਨਾ ਗੱਡੀ ਹੈ ਪਾਰਕਿੰਗ ਯਾਰ, ਅਤੇ ਗੱਡੀ ਪਿੱਛੇ ਅਸੀਂ ਖਿਲਵਾਏ, ਪਿੱਛੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਖਿਲਵਾਉਣੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਐਂਟਰੀ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਕਰਵਾਈ ਹੈ, ਫਿਰ ਅੱਗੂ ਜਾ ਕੇ ਬੱਸ ਦੀ ਟਿਕਟ ਲੈਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਕੀ ਸੀ ਨੇ, ਇੱਕ ਟਿਕਟ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਟਿਕਟ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਅੱਗੂ ਸਿੱਧਿਆਂ ਅੰਦਰ, ਅੱਗੂ ਮਤਲਬ ਪੈਦਲ ਵਾਹਵਾ ਹੀ ਚੱਲਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ 10 ਕੁ ਮਿੰਟ ਚੱਲਣਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ, 10-15 ਮਿੰਟ। ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੋਤਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਓ ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੋਤਲ ਨਾਲ ਲਾਜ਼ਮੀ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਏਟੀਐਮ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਹੈ ਵੈਸੇ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਹੈ ਹਾਲੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਦੇਖਿਆ ਸਾਰਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਦੂਰ, ਲੇਕਿਨ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਹੀ ਟਾਈਮ ਕਾਫੀ ਲੱਗਣਾ, ਇੱਥੇ ਸਾਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਹੁੰਦੀ, ਟਿਕਟ ਵਗੈਰਾ ਲੈਣ ਹੁੰਦੀ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਟਿਕਟ ਦੀ ਫੀਸ ਹੈ 200 ਪਰ ਹੈਡ, ਅੱਗੋਂ ਜਾ ਕੇ ਕਾਰਡ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਸਭ ਕੁਝ। ਬੜੇ ਟ੍ਰਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਲਾਈਨ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੰਬੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਟ੍ਰਿਕ ਲਾਈ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਇਹ ਪਿੱਛੇ ਵੇਖੋ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਚੱਲ, ਰਸ਼ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਵਾਮ, ਸਾਰੀ ਖਲੋਤੀ ਹੈ, ਖਲੋਤੇ ਸਾਰੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਇੱਥੇ ਉੱਥੇ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਲੀਲ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਡੰਗੀ ਹੈ ਚਮਰਾ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਨਾ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਰਸ਼ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਹਾਨਾ ਬਾਹਰੋਂ। ਹੈ ਜੀ ਇਹਦੇ ਜਿੱਥੋਂ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਕਾਰਡ ਲੱਭਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਦੇ ਸਕਦੇ ਡੇਢ ਘੰਟਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ, ਘੰਟਾ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋਏ ਹਾਂ ਸਿਰਫ ਇਸ ਕਾਰਡ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ। ਵੀਰੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾਏ ਹਾਂ, ਇੱਥਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕਰਤਾਰਪੁਰ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਫਾਈ ਵੀ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਅਤੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਹਾਂ ਸਾਰੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਦਰਸ਼ਨ ਡਿਊਟੀ ਸਾਰਾ ਵੈਸੇ ਹੈ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਦਾ, ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਆ ਜਾਣਾ। ਇੱਥੋਂ ਵਾਪਸੀ ਜਾਣ ਦਾ ਰਸਤਾ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਰਾ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿਓਰੀ ਆ, ਇੱਥੇ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿੱਥੇ ਮਤਲਬ ਜਾ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋਏ, ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਾਫੀ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਹੈ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਰਕਬਾ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਰਕਬਾ ਨਹੀਂ ਘੇਰੇ ਆ, 5 ਏਕੜ ਦਾ, 5 ਕਿੱਲਿਆਂ ਦਾ, ਅਤੇ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਬੜੀਆਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਮਾਰਤਾਂ, ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਨੀਆਂ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਕਰਤਾਰਪੁਰ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈ, ਇਹ ਮਾਸਟਰ ਪਲੈਨ, ਬਾਰਡਰ ਟਰਮੀਨਲ, ਸਾਰੇ ਨਕਸ਼ੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਬਣਾ ਕੇ ਅਤੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਐਂਟਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਾਲ ਸਾਰੇ, ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਸਾਰਾ, ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਹੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਿੱਥੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦਾ, ਇਹ ਅਜੇ ਸਾਰਾ ਅਜੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅੰਦਰ ਜਾਈਏ ਤੋਰ ਜਾ ਤਾਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੋਵੇ। ਦੇਖੋ ਨਾ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਨਕਸ਼ਾ ਉਹਦਾ ਬਣਿਆ ਸੀ,
एक ऐसा बने हैं सारे का, एक वो बाहर जड़ा ना टोटली सारे का बन गए हैं, यह सारे नक्शे ने इतने तो यह पिछले लंगर हना मतलब उन्हें बनाए, लेकिन इतने लंगर शंगर कोई नहीं होंगे, सिर्फ बस विजिटर आते हैं चट फेट फुर के तो वापस चले जाते हैं। तो टैल जी वाकई सानू एक बंदे कहा भी सी टैल बहुत ज़्यादा गर्म होगी, देखो ना सारे इतने काफ़ी ज़्यादा आवाम आई है, बाहर लाइन जी काफ़ी लंबी सी, लेकिन असी शुक्र टाइम ला गए। जो भी तुम आओ तो आई डी कार्ड ना लैके आवे करो लाजमी, तो मेरे पैर थड़ गए। यह जी ब्राउन जी टायल है ना ज़्यादा गर्म है, दूसरी वाइट वाली ठीक ही है, तो आई डी कार्ड लाजमी लैके आवना, दूसरा नाल पानी की बोतल भी लैके आनी लाजमी। अंदरों कोई शायद नहीं जो मिलती सवाए बस ए सोने सोनिया सोने सोने जो जिन्ना कुछ खूबसूरती के अलावा कख नहीं जैसे नज़र आ मिलता जी। जो भी है सामने लंगर हाल, लंगर हाल इस साइड पर दूसरी साइड पर ना उस साइड पर जाइए तो उस साइड पर लंगर हाल, लेकिन उधर लेडीज ने मैं अच्छा नहीं समझता वीडियो बनाना तो तुम लैके चलने आओ उधर चली लंगर हाल। टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं खासकर इंडिया तो जिन्हें भी सिख भरा ने सारे इतने आते हैं, पिछले उन्होंने फोटो भी लगे हिंदी भी हिंदी सू पढ़नी नहीं आती नहीं तो पढ़ के इंडिया तो देखे क्या उन्होंने समझ आ जाए कि हिंदी भी लिखे हूँ इधर लंगर हाल कि यार गुरु का लंगर लंगर हाल जोड़ा उद्दे टूरिस्ट नहीं जा सकते क्योंकि उत्थे कहते हैं कि यात्री आते हैं, पता नहीं किसी ने सामने इस चीज़ का इलम नहीं शायद उत्थे सिर्फ सिख ही अलाओ ने दूसरा बंदा नहीं जा सकता, सानू कहते हैं उत्थे तुसी नहीं जा सकते। देख सकते तुसी इत्थे शोर काफ़ी ज़्यादा है वैसे, तो हूँ असं सामने बिल्डिंग से जा रहे हैं, सामने जोड़ा की है दरबार की है उत्थे जा रहे हैं, हूँ असं पहली दफ़ा आए हैं, पहली दफ़ा चांस हो और दीवान स्थान भी आए उस साइड से। असं अंदर आए हैं इतने तुम चेक कर सकते हो, इतने अलाउ नहीं, इतने अलाउ नहीं है, वीडियो चोरी चोरी बना रहे हैं। जी गुरु उन्होंने लिखे उत्ते सब कुछ पिछाओ वे पिछाओ शायद कुआ ही है देखना। हाँ जी कुआ उस तरह ही है भी ए पानी कट दे क्योंकि देखा बिच लगे ने पाइप वगैरह खूह तो नहीं चलाते लेकिन पाइप कट दे पानी कट दे पाइप लगा के ना बाहर भी देखा खूबसूरती वास्ते ए शायद हम कोई सीन पता नहीं है भी खूह का जो है दूसरा तो सामने तमीर हो रही है मतलब थोड़ा जगह कम चल रहा जी सामने। देखो जी 1971 दे जंग दे विच ना इंडिया ने बंब मारिया सी लेकिन आंदे ने गुरु नानक दे विच तो चलिया नहीं है ते हकीकत भी हो सकती है बहुत हस्ती है मनन वाले वास्ते बड़ी हस्ती है ते देखो ना सारा कुछ इहदे उत्ते लिखे है। देखो ना 1971 दे विच बंब मारिया सी इंडिया ने लेकिन उह चलिया नहीं सी है ए देखो ए सबूत पे है इत्थे अजे भी अजे तक कहना इस तरह ही ना पे है जोड़ा चलिया नहीं है सिर्फ आते ने गुरु नानक जी की वजह तो सारा कुछ ए लिखा डिटेल के नाल पढ़ लियो ए देखो ना लिखे ये गोला बंब इंडियन एयरफोर्स ने 1971 में
गुरुद्वारे श्री दरबार साहब करतारपुर साहब को तबाह करने के लिए फेंका था। अकाल पुरख वाहे गुरु जी, अल्लाह सुबहान तआला की खास रहमत के सदके ये गोला श्री कुआं साहब जड़ा मुकदस कुआं ने अपनी गोद में ले लिया और गुरुद्वारा श्री दरबार साहब मजार साहब समाध साहब को तबाह होने से बचा लिया। काबिल जिक्र बात यह है कि वह मुकदस कुआं है जिससे गुरु नानक देव जी महाराज अपने खेतों को सैराब करते थे। सारा लिखा है वो कुआं जिस बारे च बार डिटेल के ना लिखे है ना, ऐ वो कुआं जिदा बार डिटेल दे विच लिखे है ना, ऐ वो कुआं जिन्हों गुरु नानक जी जड़े है वो अपने खेतों में पानी लाते हैं तो इतों पानी इस्तेमाल सारा होंदा सी। ऐ देखिया इतों सारा बने आइए भी पिछे म्यूजिक भी लगे पिछे जो उन्हों का कलाम हों लगे है लगे ही रहा तकरीबन इतने ना है कोई नहीं है मतलब स्टॉप होता जिस टाइम से उस टाइम तो लगे उस टाइम स्टार्ट होया शायद रुकिया सी अजाना वास्ते तो बाद फिर स्टार्ट हो गया उस टाइम तक। देख सकते हो कितना ज़्यादा खूबसूरत है जिन्हें तवक्को की उतना ज़्यादा खूबसूरत है दरबार साहब जोड़ा बहुत ज़्यादा खूबसूरत बड़ी सफाई भी है। कोई लिखे है सारा कुछ इन्होंने तलवार का कोई बनाया इन्हें सैंबल हूँ जड़ा अजे तक एक साइड भी नहीं साढ़े को फिर हुई है मसा एक बिल्डिंग चाडा करवटा तो एवे को पिछे हम दूसरी साइड से जा रहे हैं वो साइड भी तुम दिखाने वह भी बड़ी खूबसूरत है तो इन्ना काफ़ी ज़्यादा हाथा वाले है दूसरा वो पिछे हूँ इतों नज़र नहीं ना आता वो पिछे उधरों इंडिया वाले सारे आते हैं इंडिया के सिख भरा जोड़े ना उस साइड तो आते हैं उन्होंने एंट्री उस साइड तो होंगी हुई उधरों शायद वो बंद ने या की सीने कोरोना की कोविड की वजह तो ना बंद हो या आते हैं वैसे है तो सिख सारे काफ़ी ज़्यादा ने जोड़े वैसे विजिट करना है पाकिस्तान पाकिस्तान के भी बहुत ज़्यादा है ना जोड़े इतने विजिट करना आते हैं सारे तुसी देख सकते हो जी। जो ब्राउन पत्थर है ना बहुत ज़्यादा हीट मारता लेकिन वाइट वाला बड़ा जबरदस्त ठंडा है ऐसे तो ठीक है कमरे उ पैर नहीं रखना होता इन्ना कर गर्म देखो ना सारा एक यात्री तो विजिटर वो की सीन है लंगर जिस टाइम लंगर खाने गए ना तो यह देखो ना रिकॉर्ड तो विजिटर लिखे है ना उन्होंने यात्री लिखे होंगे वो सीन है इस वास्ते तो यात्री जा सकता है इतने ना कोई कैंटीन है ना वो सिगरेट अंदर लिया देते हैं ना नसवार ना कोई ऐसी चीज़ अंदर लिया ही नहीं देते जिंद वजह तो इतनी इन्नी सफाई है उन्होंने पता है दीवान स्थान की मतलब दीवान स्थान कह रहे हैं लेकिन उन्होंने पता नहीं हूँ जाके क्योंकि पहली दफा मैं भी आया मैनू कोई नहीं इन्ना खास पता पिछे भी तैयार हो रहे हैं सारे है देखिए पिछे एक और बिल्डिंग तैयार हो रही है सारी काफ़ी ज़्यादा है उस वजह तो थक के सारे बह गए हैं मैं भी बहन लगा पूछा थको थको थे ने लेकिन है ही काफ़ी ज़्यादा मेरी अपने लत्तें च ना शायद थकावट जी फील हो रही है बहुत ज़्यादा लेकिन इंजॉय करने वास्ते मतलब इतों कोई शायद लभनी रास्ते कोई शह खा लवेंगे इतने तक शायद तो दवामी मिलनी है जो भी लगा ही बना रहा हूँ लेकिन माइक लगाया क्योंकि इतने माइक वेख के उन्हें कहना है कि वीडियो नहीं बनानी है उस वजह तुम माइक तो बगैर ही बना रहे थे हूँ जरा बैठे हैं
फिर तकरीबन असं करते हैं तो सा दिल हूँ अभी वापस चले जाइए। गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, सफ़र भी काफ़ी लंबा है, तो हूँ मुकम्मल तकरीबन असं फिर रहा है, तो हूँ असं वापस चले हैं। रात देखने हम की करते हैं, जिस तरह कहे फिर उस तरह कर लेंगे। हूँ वैसे वापस जाने की तैयारी है। जी हूँ वापसी है, वापसी का वापस अं जा रहे हैं, तो काफ़ी ज़्यादा इंजॉय होया इतने रास्ते दे विच। हूँ खाना खाना है क्योंकि भुख भी काफ़ी ज़्यादा लगी, इस वास्ते इतों असी चले हैं। ऐ दर्शन देवड़ी तो ए पिछे इंडिया तो रस्ता है, जो इंडियन सिख भरा आते हैं वो इस रस्ते तो आते हैं, इस रस्ते तो आके फिर इतों आके एंटर होते हैं दर्शन जो भी है वो ही। अच्छा जो मैं पहला दसिया हुई है तो इतों अंदर जाके नाल ही जुतियां जमा करवा के नाल ही पर जड़ा ना बाहरों छोटा जहा लग रहा लेकिन अंदर जाके काफ़ी ज़्यादा व्डा है। काफ़ी बिल्डिंगा ने, एक बिल्डिंग अगे फिर वो पिछे भी बिल्डिंगा ने, फिर वो पिछे बिल्डिंगा ने, सारिया बिल्डिंगा ने, तो काफ़ी व्डिया ने नहीं, छोटिया छोटिया बिल्डिंगा बनिया ने। तो यह रस्ता है इस वो सामने बोर्ड तो नहीं नज़र आना, तो बोर्ड भी दिखा देंगे जो बोर्ड लगे है मतलब उत्थे कि वेलकम टू पाकिस्तान। तो यह काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत नज़ारा है, तो वैसे मज़ा आया क्यों बिला जी? बहुत इंजॉय आया। तो साढ़े चैनल जरूर सबसक्राइब कर दो। वापसी में सामने सीट मिल ही गई है मेट्रो के पिछले, काफ़ी ज़्यादा रश है उस वजह तो, लेकिन जबरदस्ती लेके उन्हीं से नहीं ना पाकिस्तान है ना, की करिए भावें जिन्हें भी सख्ती हो जो मर्जी हो, लेकिन पाकिस्तान च कोई सख्ती नहीं। आवाम देखो सारी दुनिया आई ने जाना है, आई ना जाना है सारे, वेखो आवाम वेखो सही आवाम सारी पागल हो पई है कि इन्हें सारे इतने जाने जाके विजिट करना है। वेखो कितनी आवाम दुनिया आती है इतनी सारी आवाम, ऐसे तरह ही जिस तरह वो डंकी वाले बार्डर से होता है, देखो सारी आवाम दरवाजे के बच्चे, लेकिन वो पिछा हो गए तो फिर ही है ना वो पर ही नहीं पे होंगे वेखो सारी आवाम। हाय सारी आवाम खतरनाक डेंजरस। उस टाइम इतने सिर्फ 8-10 कारा सन, हूँ देखो इतने हर तरफ जड़ा ना रश ही पे है मोटरसाइकलों के भी, देखो मोटरसाइकिल भी काफ़ी ज़्यादा ने, गर्मी इंतहा दी, तो गड्डी भी फुल गर्म होई होनी, गर्मी दी इंतहा है तो दूसरा गड्डी भी जड़ी फुल गर्म होई होनी है। ये फिलहाल इसी लाग छड़े ताकि ठंडी हो जाए जरा, गर्मी के बच्चे भाई अंदर बहन ही नहीं होना, तो भूख लगी है। ऐस भाई ने भी नाश्ता नहीं किया, हमजा भाई ने भी, तो अगो अर्शद भाई ने भी नाश्ता कौन किया, लगवा में तुझे किया नाश्ता नरमे पेट, मैं भी नाश्ता कर दो ग्रह लाए थे अंजन नहीं होना कितने बिल्ले और हमें कितने नाश्ता सिर्फ असी त्रै ही हैं कितने किया। इस टाइम भूख नाल मत मार, शबाजपुर पुल लिया देखो ना तो काफ़ी ज़्यादा रौनक लगी है, क्योंकि आवाम एडमिरल भी जाती लेकिन उत्थे हूँ आवाम नहीं जाती, जलालपुर के नज़दीक ही ना उस वजह तो आवाम सारी इतने इंजॉय कर आ जाती है। वो देखो सारी आवाम ना आ रही है, तो काफ़ी ज़्यादा रश है वैसे इतने। खाने जाने से खा लिया तो काफ़ी अच्छा फील हो रहा है, तो विजिट वैसे साडा जबरदस्त रहा, मज़ा भी आया, इंजॉय काफ़ी ज़्यादा से किया है। गर्मी की वजह तो उत्थे थोड़ा जि मुश्किल होती है, अगर मौसम थोड़ा जहा अच्छा हो ना तो उत्थे घूमन का बड़ा मज़ा आता, उत्थे करतारपुर जिहड़ा दरबार साहब है उत्थे फिरन का बड़ा मज़ा आता है। तो एद नाल ही अज का व्लॉग करने खत्म, दुआओं याद रखियो, मिलने अगली वीडियो में, उदू तक अल्लाह हाफिज़।